happy today that we have come up with a beautiful masterpiece. We always believe in preserving legendary artist music. We give platform to new artists. We promote trending artists. And today, I'm so happy that Red Ribbon and Advani Films, we have joined hands to promote this beautiful series. And it's first time ever it has happened that pre-announced series of music videos we are coming up. And it's an amazing concept of Vicky Advani. And as an artist, I know that when you prepare one song, one video, it takes a lot of effort. And when you come up with three songs and three videos, it's a different magic, it's a different concept, different efforts. And all this with two very good artists, Amrita Singh. We have heard her in films like Circus and few others, but this is her first independent music. And as a singer, I can tell you she has amazing voice, and her rendition, gaiki, is so heart-touching. And I'm so happy that even Shahid Malia is part of this series. And who is not aware of Shahid Malia? He has also sung so many songs for Red Ribbon. We have released many songs of Shahid Malia, filmy, non-filmy. And this two songs you will hear today. First song is Sanya Se by Amrita Singh. And the second is a duet, Shahid Malia and Amrita Singh. And it's beautifully composed by Rituji and written by Dheeraj Kumar. And I'm sure it will enthrall all age group, all audience, because it's so fresh and very different and very hummable. And as a Red Ribbon music label, I would tell that this is going to rock, and this is going to start a new benchmark. Pehle bahut albums ka ek concept hota tha, then 8 gaane, 9 gaane. Abhi this is fir singles ka zamana aaya, and now it is first time pre-announced music video series, and that of three audio, three videos. So very excited, and I'm sure you all know the talented Arpita Singh is a sister of Arijit Singh. Amrita Singh, yes, is a sister of Arijit Singh. And humne Arijit ki bhi ghazal release ki thi, agar aapne suni hogi, because millions mein views hain aur audio video dono mein bahut famous ho gayi hai, Rishton Ke Sare Manzar. To aaj hume bahut khushi hai ki Arijit aur uski behan dono ka gana Red Ribbon se release ho raha hai. सैया से पूछे रे नैना मेरो किना, सैया से पूछे रे नैना मेरो किना. So this is just a glimpse of Amrita's song, and I'll also sing my song, the original song, because we always believe in independent song, and when we have any independent song coming up, I feel really happy that we have to promote independent music. Barkha bahar karke shringar बागों में आई सैया, उड़ने लगी हूँ खिलने लगी हूँ आके थाम भैया. बरखा बहार करके श्रृंगार बागों में आई सैया, उड़ने लगी हूँ खिलने लगी हूँ आके थाम भैया. हो रसिया मन बसिया रे है, ओ रसिया मन बसिया. बरखा बहार करके श्रृंगार
बागों में आई सैया उड़ने लगी हूँ खिलने लगी हूँ आके थाम बैया। थैंक यू सो मच एंड वी हैव जस्ट रिलीज सैया से। सो आई टेल एवरीवन कि आप सब लाइक करें, शेयर करें एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू रेड रिबन म्यूजिक लेबल एंड जस्ट वेट फॉर द सीरीज। ओके थैंक यू सो मच। थैंक यू। बस आपने बुलाया तो आना पड़ा। और रेड रिबन की जो एमडी हैं, हमारी पुरानी कलीग हैं, फ्रेंड हैं कल्याण जी आनंद जी के, हम लोग दोनों स्टूडेंट हैं और इनकी कंपनी लॉन्च कर रही है अमृता सिंह जी शहीद मलिया की, ये तीन गाने और मैं इसको क्या कहते हैं लॉन्च करेंगे, लॉन्च कर रहा हूँ। बड़ा अच्छा लग रहा है और अडवाणी फिल्म्स के अडवाणी जी भी हैं यहाँ पे। और जैसा कि आप जानते हैं कि अमृता सिंह जी और शहीद मलिया तो ऑलरेडी एक एस्टेब्लिश सिंगर है, बहुत पॉपुलर सिंगर हैं। अमृता सिंह जी भी, इन्होंने तीन गाने किए हैं तो अभी हम वीडियो देखेंगे उसके बाद बताएंगे, लेकिन ज़रूर टैलेंटेड दोनों कलाकार हैं और गाने अच्छे बने होंगे। और मैं चाहता हूँ कि आप लोग इस इन तीनों गानों को, इन कलाकारों को, इस पूरी टीम को बहुत ज़्यादा प्रमोट करें और हमारा ये फ़र्ज़ है कि हम नए कलाकारों को इनक्रेज करें। सर आप यहाँ आए हैं तो आपकी आवाज़ के बिना कैसे जा सकते हैं? ये मेरी आवाज़ थी। जब मैं मजाक में कहता हूँ कि गाया मैंने मिला उनको 32 साल पहले चुम्मा। तो एनीवे एक गाना जो कभी, आज भी मैं यूएसए वगैरह जाता तो लोग बोलते कि आपने नहीं अमित जी ने गाया, लेकिन सर मैंने गाया है। अरे बादशाह के देख रहे तो सही, चलो शुरू हो जाओ। 1 2 1 2 3 4 रूप तेरा सोना सोना सोनी तेरी पायल, छन छना छन ऐसे छन के कर दे सबको घायल। हे कह रहा आंखों का काजल, इश्क में जीना मरना। Everybody शावा शावा माहिया से शावा शावा। ये सही में ट्रैफिक इशू नहीं है, हमारी लीड हीरोइन थोड़ी मिस हो रही है, शी वुड बी हियर एनी टाइम। सो गाइज हैव सम पेशेंस एंड मीनवाइल आई वुड से कि एवरीबडी शुड जस्ट वॉच द सॉन्ग एंड गिव देयर ओन रिव्यूज। आपको पसंद आएगा तो मुझे यकीन है कि आप यहाँ रुकेंगे और फिर मेरी बाइट लेंगे और हम सब की बाइट लेंगे। एंड आई एम रियली ग्लैड एंड थैंकफुल सर दैट यू हैव कम ओवर हियर फॉर दिस लॉन्च। थैंक यू वेरी मच। बधाइयाँ दी थी, शुभकामनाएं दी थी। अब वीडियो देखने के बाद फिर एक बार मैं संगीतकार रितु जी, मैं कोई लड़की ढूंढ रहा था पहले। और शाहिद मल्ल्या जी के बारे में कहना कुछ मुनासिब नहीं होगा, वो अगली बार के हीरो वो होंगे। मैं रुका हुआ था कि आपका वीडियो कब आ रहा है, कब आ रहा है, तो बोले बोले अगली बार वापस आना पड़ेगा। तो एनीवे पूरी टीम ने, इस नौजवान टीम ने बहुत अच्छा काम किया है और मुझे लगता है ये गाना, और स्पेशली मैं डायरेक्टर साहब को और सिनेमाटोग्राफर जो भी होंगे, मतलब बहुत अच्छा काम किया है। और मैंने उनको बोला फिल्म की आइडिया तो नहीं थी, बोले वो तो है, तो बहुत अच्छा हुआ। और सारे लोगों के और स्पेशली आप तीनों बहुत अच्छे लग रहे हो स्क्रीन पर, और हम उम्मीद करते हैं कि ये तो एक वीडियो, मतलब गाने का वीडियो है, बहुत जल्दी आपकी फिल्में भी आएँ, सुपर हिट हों। पूरी टीम को, अडवाणी जी को, रेड रिबन को, ललितिया जी को बहुत बहुत मुबारकबाद। गॉड ब्लेस यू। जय हिंद। थैंक यू वेरी मच। गाने से हाँ मेरा गाना नेक्स्ट टाइम रिलीज होगा, जो वीडियो नहीं दिखाया उसके लिए मैं इतना कहूँगा कि आई एम सो एक्साइटेड कि जो गाना नहीं आया वो मैं आपको कैसे सुनाऊँ। तो मैं आपसे कह रहा हूँ कि बस आप इस गाने को प्यार दें ताकि 2.0 जल्दी रिलीज़ हो और आपके सामने। सबने बहुत अच्छा काम किया है और ललित जी, विक्की अरवाली साहब बहुत अच्छी मेहनत कर रहे हैं और अच्छे गाने बन रहे हैं, ये अच्छी बात है क्योंकि खुद वो इतनी सुरीली हैं, इतना म्यूज़िक जानती हैं माशाल्लाह। तो एक अच्छा म्यूजिशियन अच्छे म्यूज़िक को प्रमोट करता है, तो मैं थैंकफुल हूँ सबका कि उन्होंने मुझे चुना इस गाने के लिए।
और जल्दी वो गाना आपके सामने होगा। तो रितु जैद और धीरज कुमार बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, भावी कंपोज़र और लिरिसिस्ट हैं, उनके लिए बहुत सारी शुभकामनाएं। सुदेश सर हमारे साथ में हैं, हमारे गुरु हैं, मैंने इनसे बहुत कुछ सीखा है जीवन में मेरे शुरुआती दिनों में। आज हमारे गाने को ब्लेस करना है तो मैं बहुत ही ज़्यादा अभिभूत हूँ। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच, थैंक यू आप सबका, थैंक यू सो मच। कौन सा गाना सर? वो गाना भी टीजर है तो मैं टीजर को रिवील नहीं करना चाह रहा। कुछ भी गा लीजिए। मैं कला का गा लीजिए। बिखरने का मुझको शौक है बड़ा, समेटेगा मुझको तू बता जरा। बिखरने का मुझको शौक है बड़ा, समेटेगा मुझको तू बता जरा जरा। यहाँ आए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद, और आई होप कि आपको गाना भी उतना ही अच्छा लगा होगा। और मैं सबसे पहले धन्यवाद करना चाहूँगा अडवाणी सर का, जिन्होंने मुझ पर विश्वास रखा, और उससे पहले जय पारिक सर, जिन्होंने मुझे अडवाणी सर से इंट्रोड्यूस करवाया, और उसके बाद ही मैं इस गाने से, इस टीम से जुड़ा। और जैसे जैसे मैंने ऑडियो सुना, मैंने सबसे बात किया फ़ोन पे सबसे पहले, फिर मैंने सर ने मुझे ऑडियो सुनाया, मुझे गाने से प्यार हुआ क्योंकि गाना लिखा बहुत अच्छा था और उसको उतना ही अच्छा गाया हुआ था। तो ऐसे गाने से जुड़ना हर एक आर्टिस्ट चाहता है, लेकिन ऐसे गानों की सीरीज से जुड़ना शायद बहुत कम लोगों के नसीब में होता है। तो मैं थैंकफुल हूँ कि मुझे सर ने ये मौका दिया, और मेरी सभी मेरी कोस्टार जिन्होंने जिनका सपोर्ट के कारण मेरी जो एक्टिंग थी, मेरा जो परफॉर्मेंस था, वो भी अच्छा हुआ। एंड सेम विद हिम, बहुत अच्छे कलाकारों के साथ मैंने काम किया। सबसे बड़ी खुशनसीबी है कि मेरे इतने बड़े बड़े और अच्छे दिग्गज कलाकार, सिंगर्स, जिनके आवाज़ पर हमें परफॉर्म करने का मौका मिलता है। तो मैं एक छोटी जगह से आया हूँ, तो मेरे लिए सबसे बड़ी बात यह है कि मैं ऐसी आवाज़ के पीछे जो है मैं परफॉर्म कर पाता हूँ। तो सर मैं आप सबका धन्यवाद करना चाहूँगा, और आप सब जो है आप सबका भी धन्यवाद। सबसे पहले मैं सबको थैंक यू कहूँगा कि आप यहाँ सब आए, और ये गाने की मतलब इस गाने में मेरा एक छोटा सा किरदार है जो पूरा नेगेटिव, मेरे ख्याल से आपने देखा होगा उसमें पूरा नेगेटिव दिखता है, बट ये आगे जाके आपको पता चलेगा कि ये कैरेक्टर क्या है। मैं सबसे पहले विकी अडवाणी माय देवा, अवे आई कॉल हिम देवा, सो मैं उसको थैंक यू बोलूँगा, बिकॉज बहुत लंबा ब्रेक था मेरा, मैं एक्टिंग में टाइम नहीं था, मैं काम नहीं कर रहा था, बट ही कॉल्ड मी एंड ही सेड कि तुझे ये करना है, एंड उस उन्होंने मुझे मैं फेथ दिखाया, तो उसके लिए मैं उनका थैंक यू कहूँगा इस गाने के लिए मुझे। और आपने सैयासे का 2 जो वर्जिन देखा है उसका जो छोटा सा स्ट्रीजर लॉन्च किया, तो उसमें मैं आपको उस गाने में मैं आपको दिखूंगा। इस गाने में मेरा छोटा किरदार है, बट इतने बड़े मंच पे खड़ा होके, इतने मीडिया के सामने, इतने दिग्गज लोगों के सामने बात करना, तो आई एम वेरी थैंकफुल एंड ग्रेट, फीलिंग माई सेल्फ ग्रेट ओनली बिकॉज ऑफ विकी अडवाणी। थैंक यू डायरेक्ट माई डायरेक्टर, उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से मुझसे छोटा सा काम भी बहुत अच्छे तरीके से करके लिया। मेरे को स्टार्स है, पूजा है, अमरदीप है, उन दोनों ने भी मुझे बहुत हेल्प किया, और डायरेक्टर ये लिरिक्स जो अमरदीप है, तो इन सबको मैं थैंक यू कहूँगा, और आप सबको कहूँगा कि प्लीज़ आप आइए, ये गाना देखिए, आपको एक बार पसंद आएगा तो ये सीरीज़ के साथ आप जुड़ जाएंगे। थैंक यू, नमस्ते। थैंक्स विकी सर एंड अडवाणी फिल्म्स फॉर दिस अपॉर्चुनिटी। आई होप आप लोगों को कंपोजिशन अच्छा लगा आप लोगों को? यस। ओके। मोस्टली मैं जब कंपोज करता हूँ पहले ट्यून करता हूँ, उसके बाद लिरिक्स लिखा जाता है, बट फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ कि लिरिक्स इतने अच्छे थे
कि पहले मैंने लिरिक्स देखा, उसके बाद ये कंपोजिशन अपने आप निकल गया है. एंड आई लाइक टू थैंक्स धीरज सर, इतने अच्छे लिरिक्स हैं, तो लिरिक्स की वजह से शायद इतना अच्छा कंपोजिशन मेरे से निकल गया है. तो आई एम श्योर सिर्फ ये नहीं, 2.0 ऑलरेडी हम ऑडियो कर चुके हैं, आप लोगों को बहुत अच्छा लगेंगे 2.0 भी. एंड आई लाइक टू थैंक्स अमृता सिंह, सी इज नॉट हियर राइट नाउ, उन्होंने इतना अच्छा गाया. एंड सेकेंड सॉन्ग जो है शाहिद सर एंड अमृता सिंह डुएट सॉन्ग है, वो गाना भी आप लोगों को बहुत पसंद आएंगे. एंड मेरे सारे ऑडियो मेंबर्स, ऑडियो टीम को मैं थैंक यू बोलना चाहूँगा. एंड स्पेशल थैंक्स टू चैन दे जिन्होंने मिक्स एंड मास्टर किया इस गाने को. तो थैंक यू एवरीबॉडी, एंड आई एम श्योर 100% श्योर यू लव ऑल ऑफ दिस. थैंक यू सो मच. और मैं इन दोनों गानों का, पूरी सीरीज का लिरिसिस्ट हूँ, गीतकार. और सबसे पहले आडवाणी फिल्म्स का बहुत बहुत धन्यवाद, विक्की सर का बहुत बहुत धन्यवाद, रेड रिबन का बहुत बहुत धन्यवाद. और धन्यवाद के लिए नाम जितने हैं उतने में मेरी बाइट ख़त्म हो जाएगी, तो सबका बहुत बहुत धन्यवाद. बेसिकली मैं सबसे पहले ये सीरीज़ है इसके इनिशियल पार्ट से मैं आपको जोड़ना चाहूँगा कि सैया से पूछे रे नैना, मैं रोऊं के ना, आओगे या ना आज रहना, मैं सोऊं के ना. ये लाइन्स जो सर ने पहले बोला कि ये हमारी आर्टिस्ट हैं, ये थीम है, इस पर गाना चाहिए, तो ये लाइन्स बहुत पहले से मेरे दिमाग में चल रही थी. और एक्चुअली ये हर एक मतलब भारत के अपने देश के हर एक नारी के दिल की बात है. मुझे लगता है कि ये लाइन ऐसी है कि इससे कोई नहीं जुड़ सकता, मतलब ऐसा हो ही नहीं सकता कि कोई भी ऐसी औरत हो, लड़की हो, जो इससे ना जुड़ी हो, जिसने अपने सैया का इंतज़ार ना किया हो. तो सैया से पूछे रहना ना, मैं रोऊं के ना, मैंने अपनी माँ को पापा का इंतज़ार करते देखा है महीने, तो वहाँ से कनेक्ट किया है. और बस आप लोगों से दुआ है, आप लोगों से प्रार्थना है कि ये देश की हर एक लड़की तक ये बात पहुँच जाए, क्योंकि ये उसके दिल की बात है, उसके अंदर की बात है. सैया से पूछे रहना ना, मैं रोऊं के ना. सुनी लिया है क्या रिपीट करने का, मैम ने भी बता दिया है अबाउट द एल्बम सीरीज एंड ऑल दैट. और ये जो कहानी चल रही थी मेरे पीछे, जितने खड़े हैं अडवाणी फिल्म्स, विकी अडवाणी, अडवाणी फिल्म्स, विकी अडवाणी, कोई नहीं, अगर ये ना होते तो यहाँ नाम अडवाणी फिल्म्स ना होता. तो दिस इज नॉट अ क्रेडिट टू मी, दिस इज अ क्रेडिट टू माई एंटायर टीम, एंड दैट इज आई एम थैंकफुल एंड आई एम ब्लेस्ड सो मच दैट आई हैव गॉट दिस टीम विद मी. And I would like to call Mr. Sameer sir, Sameer Khan, the second song director who has, unka jo teaser aapne dekha hai. I won't take much, a very short, please sir. Thank you sir. Sameer Khan hai mera. Aur एक कहानी को हम लोग लेके चल रहे हैं फर्स्ट टाइम, एक अच्छी कहानी को गानों के माध्यम से हम लोग दिखाने का प्रयास कर रहे हैं इसमें. तो पहला गाना आपने सुना है, दूसरा गाना मैं कर रहा हूँ, उसमें हम लोग थोड़ा सा एक्शन को भी डाल के कहानी को आगे बढ़ाएंगे, और फिर तीसरे पार्ट में कंक्लूजन पे जाएंगे कि कैसे लव का एक हैप्पी एंडिंग होता है, वही प्रयास है. और देखिए कुछ अलग कोशिश करने की किया हम लोगों ने, और उसमें बहुत हद तक कामयाबी हो रहे हैं. बाकी आप हम लोग को कुछ मज़ा आने वाला, कुछ अलग देखने को मिलेगा पहली बार गानों के माध्यम से. थैंक यू सो मच. And Sunny, we would like to have your wishes with us. सबसे पहले आप सब कैसे हो, आई होप आप अच्छे होंगे. तो मैं ऋतु के पास, हमारा हम भी एक गाना कर रहे हैं, बहुत जल्दी आप सुनोगे. तो ऋतु के पास गया था और इन्होंने सुनाया कि ये गाना आ रहा है, तो मुझे बहुत अच्छा लगा. और धीरज कुमार जी आपने बहुत ही कमाल लिखा है, इनके लिए ज़ोरदार तालियां होनी चाहिए. हमारे म्यूजिक डायरेक्टर के लिए बहुत ही टैलेंटेड है ऋतु, बहुत ही ज़्यादा. मैंने अभी एक गाना किया है, मेरा मन कर रहा है कि इनके साथ 100 गाने करें. बहुत अच्छा लिखा है, बहुत अच्छा कंपोजिशन, बहुत अच्छा काम किया आप सभी ने. और एक गाना उनको, ये गाना मेरी इच्छा है आप सब लोग साथ में गुनगुनाइए. सैया से पूछ रे नैना, मैं रोऊं के ना, आओगे या आज रहना, मैं सोऊं के ना. सैया की बलिहारी हार गई मैं तुम्हारी, दिल को लगा के भूल गई थी हर मैं दुनियादारी. मैं सैया की दरकारी जो गण बन बेचारी, राह में उनकी ताक ताक के हो गए मनवा भारी. सैया से पूछ रे नैना.